इस पक्षी को ध्यान से देखिए। यह है दुनिया का सबसे ताकतवर पक्षी। इसका नाम है हार्पी ईगल। ये दुनिया के सबसे ताकतवर और सबसे बड़े शिकारी पक्षियों में से एक है। इस पक्षी की आंखों की नजर इंसानों से 8 गुना तेज होती है, इसलिए ये 1 इंच से भी छोटे शिकारी को 650 फीट दूर से देख सकते हैं। ये पक्षी अपने चेहरे की डिस्क के पंखों को उल्लू की तरह इच्छानुसार नीचे या ऊपर उठा सकता है। हार्पी ईगल सबसे भारी और सबसे बड़े शिकारी पक्षी हैं, जिनका वजन 20 पाउंड तक होता है। ये लगभग 6 फीट के पंखों के साथ 40 इंच लंबे भी हो सकते हैं। उन्हें अक्सर दुनिया के सबसे बड़े ईगल के रूप में जाना जाता है। ऐसी ही जानकारी के लिए चैनल सब्सक्राइब करें।